आज हम बात करने वाले हैं उस गाड़ी की जिसने ऑफ रोड वर्ल्ड में अपना नाम स्टाइल, पावर और पर्सनैलिटी से बनाया है। महिंद्रा थार। ये सिर्फ एसयूवी नहीं, एक एडवेंचर आइकन है जो हर रोड और ऑफ रोड चैलेंज के लिए तैयार है। एक्सटीरियर डिटेलिंग। महिंद्रा थार का डिजाइन एकदम मस्कुलर, बॉक्सी और क्लासिक ऑफ रोडर लुक देता है। फ्रंट में दिया गया है बोल्ड वर्टिकल ग्रिल, राउंड प्रोजेक्टर स्टाइल हेडलैम्प्स, हेवी ड्यूटी फ्रंट बम्पर, वाइड ऑल टेरेन टायर्स, स्टाइलिश एलॉय व्हील्स। इसका रेड ग्लॉसी कलर इसे और भी ज्यादा प्रीमियम, अट्रैक्टिव और स्पोर्टी लुक देता है। साइड क्लैडिंग और 4x4 बैज इसके ऑफ रोड कैरेक्टर को और मजबूत बनाते हैं। इंजन और परफॉर्मेंस। महिंद्रा थार आती है पेट्रोल और डीजल दोनों इंजन विकल्पों के साथ, जिसमें मिलता है हाई टॉर्क आउटपुट, 4x4 ड्राइव सिस्टम, पावरफुल ऑफ रोड कैपेबिलिटी, हाई ग्राउंड क्लियरेंस, यानी कि जहां रोड खत्म वहां से थार की असली कहानी शुरू होती है। इंटीरियर और कंफर्ट। अंदर का इंटीरियर दिया गया है स्पोर्टी प्लस मॉडर्न थीम के साथ। टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम, एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले, बकेट स्टाइल सीट्स, डस्ट वाटर रेजिस्टेंट स्विचेस, प्रीमियम कैबिन फील, यानी एडवेंचर के साथ मिलता है कंफर्ट प्लस टेक्नोलॉजी का परफेक्ट ब्लेंड। सेफ्टी फीचर्स, डुअल एयर बैग्स, एब्स विथ ईबीडी, रोल केज, स्ट्रॉन्ग बॉडी स्ट्रक्चर। यह सिर्फ पावरफुल नहीं, सेफ्टी फोकस्ड भी है। फाइनल वर्डिक्ट। अगर आप एक ऐसी कार चाहते हैं जो एटीट्यूड प्लस एडवेंचर प्लस स्टाइल का कॉम्बिनेशन हो, हर रास्ते पर डोमिनेट करे और पर्सनैलिटी बूस्ट दे, तो महिंद्रा थार आपके लिए बेस्ट चॉइस है।